हेलो गाइस, मैं आपके सामने आया हूँ एक नए प्रोडक्ट और एक नई वीडियो के साथ। जैसे कि आपको पता है, ये एक कीबोर्ड है। ये स्टैंडर्ड कीबोर्ड, इट्स नॉट अ मैकेनिकल कीबोर्ड। ये एक डेली डे टू डे रूटीन पर्पस के लिए एक ठीक ठाक कीबोर्ड है। और मैं दिखाना चाहूँगा, ये एक प्रोडक्ट कंपनी का है ये, और इसके 1 ईयर वारंटी है। और आपको ऑनलाइन परचेज़ कर सकते हैं, पर मैंने इसे ऑफलाइन परचेज़ किया है और उसकी मैं आपको MRP दिखा देता हूँ, जो कि है 450 रुपीज़। पर लकीली मुझे ऑफलाइन मार्केट में ये ओनली एंड ओनली 200 रुपीज़ का मिला है। तो अब आपकी इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं, तो हम इसके देखते हैं इसमें हमें क्या मिलता है। वैसे इसमें कुछ ज़्यादा तो कुछ होगा नहीं। ये देखिए, इसमें एक ये कवर है प्लास्टिक का, उसको निकाल देते हैं और बस सिंपली इसमें कीबोर्ड मिलता है। और ये देख सकते हैं हम, जैसे कि इसमें एक मेन जो फीचर्स के मैं अगर हाईलाइट करूँ तो आपको एक रुपी का ये साइन मिलता है, इसे आप यूज़ कर सकते हैं। और एक ये फुल कीबोर्ड है, और आप देख सकते हैं इसमें स्पेस काफ़ी अच्छा है। इसका बटन की आवाज़ देखिए। और आप यहाँ पे आप दिखाता हूँ मैं आपको, यहाँ पे एक लाइटिंग के लिए शायद 3 दे रखे हैं। ए शायद ये कैप्स के लिए होता है, न्यूमेरिकल के लिए, और ये शायद उस चीज़ की लाइट यूज़ होती है। और इसकी मैं आपको केबल दिखाऊंगा तो ठीक ठाक केबल है इसकी। मैं इसको खोल के दिखाता हूँ आपको, और इसकी केबल आपको मैं दिखाता हूँ। ये तो काफ़ी लंबी है, मतलब लगभग मुझे लगता है 1.5 मीटर की या अच्छी खासी केबल है। तो ये भी अच्छा खासा साइज़ है। और मैं इसे बैक से दिखाता हूँ कि मैं पीछे दिखा सकता हूँ। ये कंफर्टेबल है इसके, ये आप ऐसे देखिए स्टैंड है जो आपको थोड़ा टाइपिंग में थोड़ा सा हेल्प करेगा। जैसे अगर हम सरफेस पे रखते हैं तो थोड़ा सा इसका एक चलाने में कंफर्टेबल होगा। अगर आप यूज़ नहीं करना है तो आप लॉक कर सकते हैं। और इसमें सच देख सकते हैं 2 विंडो की है। और बाकी हम इसमें बॉक्स में इसके बारे में कुछ ज़्यादा मैं अगर देखा हूँ तो ये एक ISO सर्टिफाइड 901 2015 है, 1 ईयर वारंटी है इसके। और आई थिंक शायद ये मेड इंडिया प्रोडक्ट है। और ठीक है, एज ए कंपेरिजन प्राइस इट्स अ गुड प्रोडक्ट। और जैसा कि इसमें दे रखा है हाईलाइटिंग, एक रुपी फ़ॉन्ट, स्पेशली स्लीक डिज़ाइन, लॉन्ग केबल में हाईलाइटेड है, और लॉन्ग की प्रेस लाइफ है, स्पिल डिज़ाइन है, और इजी टू रीड की ABS प्लास्टिक यूज़ किया गया है इसको। और ठीक है, तो एक छोटा सा अनबॉक्सिंग था जो कीबोर्ड के लिए, और 200 रुपये के लिए, तो इट इज़ सफिशिएंट। एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।